हजरत उमर फरमाते हैं कि अगर किसी नहर के किनारे बकरी भी प्यासी मर जाए तो उमर से उसका सवाल किया जाएगा हजरत उम्र फारूक आजम रदी तार की जो सीरत है तो सारी दुनिया के जो जोरान है उनके लिए तर्स है कि जो अपनी रियाया का ऐसे ख्याल रखा करते थे वो बड़े बड़े मोहल्लात में नहीं रहते लाह अकबर जरा सोचिए ये वो लोग थे जो नबी पाक के तरबियत याफ्ता थे लग्जरी लाइफ नहीं, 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 नहीं। बल्कि वो, वो सादा जिंदगी गुजार कर उम्मत की खैर खाही किया करते थे आपको तो फारूक आजम कहा जाता है फारूक पता है किसको कहते हैं फर्क डालने वाले को डिफ्रेंशिएट कर देने वाले को जब से आप ईमान लाए हक और बातिल के दरमियान ऐसा फर्क डाल दिया और मुसलमानों को ऐसा गलबा नसीब हुआ कि आपका नाम जो है वो फारूक आजम पड़ गया याद रहे अमीरुल मोमिनीन सबसे पहले दुनिया में अगर किसी को कहा गया ना तो वो हजरत उमर फारूक को कहा गया क्योंकि हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तुम को खलीफतुर रसूल का कहा जाता था ठीक है तो आपसे लोगों ने कहा कि हजूर अब आप हमारे अमीर बन गए तो आपको हम क्या कहें तो आपने कहा अगर कहेंगे खलीफत तो मुझे नहीं कह सकते क्योंकि तो मैं तो हजरत अबू बकर का खलीफा हूं तो फिर खलीफा ए खलीफाला तो कहना पड़ेगा तो बहुत बड़ा हो जाएगा तो लोगों ने कहा हुजूर हम मोमिन हैं आप हमारे अमीर हैं तो फिर आप अमीरुल उलमिन अमीर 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 हुए, हुए। आका ये ठीक है तो सबसे पहले अमीरुल उलमिन अमीर जिनको कहा गया वो फारूक आजम रदी अल्लाह तआला तुम हैं आपको पता है जुमे के खुतबे में हम ये जो बड़े बड़े चार साहबाई के राम है ना इनका जिक्र बड़े प्यारे अंदाज में सुनते हैं अब प्रॉब्लम ये है कि हम आते तो हैं हर जुम्मे को इमाम साहब कहते क्या है समझ किसी को नहीं आती ना किसी को समझने की जरूरत है ना किसी के पास टाइम है बंदा क्या यार पूरा खुतबा याद हो गया बचपन से सुनते सुनते कभी माना तो समझू अब सुनो हजरत उमर फारूक के नाम से पहले क्या खूबसूरत अलकाब हम सुनते हैं जरा सुनिएगा आदल مزين المباري والمحراب، الموافق رأيه للوحي والكتاب، سيدنا ومولانا الامام أمير المؤمنين، وغيد المنافقين، امام المجاهدين في رب العالمين، أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. سبحان الله. अब आपके नलकाब का जरा माना समझना। आप आदलिल अस्साब, सारे साहबों में सबसे ज़्यादा आदल करने वाले, आपकी अदालत के तो चर्चे थे ना? हाँ.

यानी हजरत उमर की, की राय और उस राय पर कुरान का नाजिल हो जाना तो सहाबा भी कहा करते थे उबर की जबान पर हक जारी है उबर जो कहते हैं कुरान नाजिल हो जाता है अल्लाह अकबर आगे सुनो अमीर वह मुनाफिक मुनाफिकीन पर बड़े गजब वाले हैं मोमिन के अमीर हैं अल्लाह की राह में जिहाद करने वालों के इमाम है अभी हफ्स आपकी कुन्नीत अबू हफ्स है और यह भी कमाल की कुन्ियत है, है। अबू हफ्स हफ्स कहते हैं शेर के बच्चे को अबू हफ्स कहते हैं

उमरा कहती है अपनी महाफिल को हजरत उमर फारूक, फारूक के जिक्र से आरास्ता किया करो जब बैठा करो ना तो उम्र का जिक्र कर लिया करो दोस्तों में बैठो घर में बैठो मजलिस अकेले बैठने को भी मजलिस कहते हैं अकेले में भी उम्र का जिक्र किया करो तुम्हारी मजलिस की जीनत बढ़ जाएगी तो आओ अम्मी हुजूर का हुक्म मानते हुए हजरत उमर का जिक्र करते हैं अल्लाह उनके सद के हम पर रहमतों की बारिश नाजिल फरमाए अरे हजरत उमर की फजीलत बयान करने के लिए एक ही हदीस काफी है अल्लाह के नबी फरमाते मेरे बाद कोई नबी होता तो उमर होता अब इमेजिन तो करें ना अब सोचे तो सही कि वो क्या होंगे तो कि जिनके बारे में ये कहा जा रहा है, है। अल्लाह अकबरत उमर का ईमान तो कबूल पर करने का वाकया क्या कमाल का वाकया है मुख्तलिफ रिवायतों में मुख्तलिफ अंदाज से निकल किया गया माजरा ये था हजरत उमर जब ईमान नहीं लाए थे ठीक है थर्टी नाइन मुसलमान हुए थे जरा समझिएगा गौर कैसा था सिर्फ उनतालीस मुसलमान थे ठीक है उनतालीस मर्द मुसलमान हुए थे कुछ खातन हुई होंगी एक घर था, था। अल्लाह पाक आपको और मुझे बार बार मक्के मदीने की हाजिर अता फरमाए सफा, सफा की जो पहाड़ी है ना जहां से सफा मरवा सड़ करते हैं सफा की पहाड़ी के पास एक घर था जिसको दारे अरकम कहा जाता है अब तो वो घर वहां नहीं है मगर कभी कभी सफा मरवा से गुजरते हुए उन यादों को ताजा किया करो कि यही किसी जगह पर वो घर होगा जहां हमारे आका चंद साहबा के साथ छुप छुप कर इबादतों का सिलसिला था इस्लाम की बात होती थी मगर छुप कर होती थी सोचो हमारे साहबा की कैसी कुर्बानी थी आज इस मस्जिद में माइक लगाकर अल्लाह रसूल की बात कर रहे हैं एक दौर ऐसा भी था कि सजदा करते थे तो मार पड़ती थी नमाज पढ़ते थे तो मार पड़ती थी अल्लाह का नाम लेते थे तो मार पड़ती थी इतना सताया जाता था काबा सामने था कभी सोचो सफा की पहाड़ी और काबे के दरमियान डिस्टेंस कितना है बहुत थोड़ा सा मगर सफा पे बैठे हैं तवाफ नहीं कर सकते काबे पर आकर दीदार नहीं नहीं कर सकते काबे का तवाफ नहीं कर सकते क्योंकि कुफार मारते थे इतना खौफ इतना जुल्म था 39 मुसलमान हैं और हजरत उमर अभी ईमान नहीं लाए हजरत उमर ने तलवार ली और तलवार लेकर कहीं जा रहे हैं एक सहाबी ने रास्ते में रोका उमर कहां का इरादा है कहते मुसलमानों के नबी को माद लख शहीद करना है अल्लाह के रसूल को शहीद करने का इरादा है कहे उमर क्या क्या कर रहे हो तुम बनू बनू जहरा और बनू कुरैश को कैसे संभालोगे ये कबीले तुम्हारे खिलाफ हो जाएंगे बड़े जलाल वाले थे बड़ा अंदाज था हजरत उमर का कत तुम भी मुसलमान हो गए हो मुझे डरा रहे हो मुझे रोक रहे हो तुम भी ईमान ले आया लगता है हां मैं भी ईमान ले आया मगर मैं तुम्हें इससे बढ़कर बात बताऊं गुस्सा बाद में होना अपने घर जाओ तुम्हारी बहन और तुम्हारे बहनोई भी ईमान ले आए उमर को यकीन नहीं आया आपके बहनोई थे रदी है? और रदी उन दोनों को कुरान पढ़ा रहे थे छुप छुप के सारा मामला हो रहा था जैसी हजरत उम्र के आने की इतना मिली तो हजरत खब्ब पीछे छुप गए और अंदर गए तो जाती हजरत उम्र ने कहा बताओ तुम लोग क्या पढ़ रहे थे जब गुस्सा किया आपने तो उन्होंने कहा कि हम कुरान पढ़ रहे थे तुम ईमान ले आयो कहा हम ईमान ले उमर ने अपने बहनों ही पर हमला कर दिया लहू लुहान कर दिया बहन ने कहा कि तुम उसे क्यों मारते हो मैं भी ईमान ले आई और अल्लाह एक है मैं कहती हूँ उमर ने बहन को भी मारा मगर जब देखा कि ये लोग कमाल का ईमान है कि मेरे गुस्से के बावजूद ये चेंज नहीं हो रहे जब गुस्सा ठंडा होता का बताओ तो तुम पढ़ क्या रहे थे बहन भी कैसी बहन है क्या कि तुम अल्लाह के कलाम को ऐसे नहीं पढ़ सकते पहले तुम्हें गसल करना होगा या वजू करना होगा मेरे रब के कलाम को पाक, पाक लोग हाथ लगा सकते हैं है? आए आए। कैसा ईमान था है? इतने जलाल वाले इतने जनाब हाथ में तलवार लिए भाई आया है और बहन की हिम्मत देखो कि वो अल्लाह का नाम ले रही है भाई को कहती पहले वजू करके आओ फिर कुरान को हाथ लगाना हजरत उमर वजू करके आए अब अब तिलावत कुरान होती है आए हाय कुरान का एक एक लफ्ज नूर बनकर हजरत उमर के दिल में दाखिल हो रहा है हैं? अब क्या हुआ क्या मुझे अब नबी पाक के पास जाना है बहन खुश हुई बहनों ही खुश हुए आपको लेकर आए नबी पाक के पास अच्छा सब जानते थे कि हजरत उमर जो है वो तो कुफार की फौज के बड़े खतरनाक जर्नेल है तो हजरत उमर आए बाबा ने कहा हजरत उमर आए उस वक्त तो मुसलमान नहीं हुए थे अंदर जितने साहबा थे सब घबरा गए उमर आए हमला करने हजरत हमजा शेर खुदा हाँ हजरत हमजा की क्या शान है नबी पाक के मुबारक चाचा वो ईमान ले आए थे उन्होंने कहा उमर को आने दो अच्छे इरादे से आया तो ठीक है वरना उमर ही की तलवार होगी इसी का सर होगा आप भी शेर खुदा थे अब जरा तस्वुर करो ना एक घर है उस पर थर्टी नाइन के करीब शाबा हैं दरवाजे पर उमर खड़े हैं नबी पाक ने आपका घरेबान के करीब पकड़ लिया क्या उमर कब तक लड़ते रहोगे कभी मान लाओगे हैं क्या जब, जब तक रब तुम्हारी तुम्हारी मजम्मत में कुरान की आयत नाजिल नहीं करेगा जब तक लड़ोगे तुम्द मुझसे।, मुझसे रिवायत का तुम्द खुलासा है हजरत उमर ने जब ये सुना फिर नबी पाक ने दुआ की अल्लाह उमर है इसको ईमान की दौलत अदा कर दे जबान मुस्तफा से दुआ निकलनी है अल्लाह अकबर हजरत उम्र ने कहा गवाही देता हूँ तो कोई इबादत के लायक नहीं अशद अल्लाह अकबर जब हजरत उम्र ईमान लाए मुसलमानों को इतनी खुशी हुई सबने मिलकर नारा तकबीर लगाया नारे की याद में हम भी नारा लगाते नारा तकबीर

लाए हमें इस्लाम की वजह से मिली है मगर हजरत उमर वो है कई बार सुना होगा तर्जमा समझ आएगा ये पाक बड़े थे। इन बदबकतों ने बड़ा तंग किया हुआ था और आका ने दुआ की थी अल्लाह उमर को इस्लाम की दौलत दे जब आप ईमान लाए तो नबी पाक के दिल को कैसी ठंडक हुई सुनो बरेली के तारेदार लिखते हैं नारियों का दौर था दिल जल रहा था नूर का नारियों का दौर था दिल जल रहा था नूर का तुमको देखा हो गया ठंडा कलेजा नूर आ, आका बहुत खुश हुए अब सुनो कहते हैं कुछ लोग गेम चेंजर होते हैं कुछ लोग असर डालने वाले होते हैं अल्लाह करीम ने कुछ लोगों को बड़ा मकाम दिया होता है ये में सरदार होते हैं आपके यहाँ चौधरी होते हैं या बड़े लोग होते हैं मैं उनसे भी बात करता हूँ देखो तुम अगर दीन की तरफ आ गए ना अगर आपने दीन का काम करना शुरू कर दिया आपके पीछे पूरी कौम होती है अल्लाह ने आपको मकाम दिया है जिसको दुनिया में अल्लाह ने कोई मकाम दिया है वो दीन का काम करे वो अल्लाह के रसूल के दीन को फैलाने वाला काम करे

मगर दुनिया में ऐसा कभी नहीं देखा कि जो जान लेने आए वो दीदार करके उनके कदमों में जान देने वाला बन जाए पहले कहीं छोड़ूंगा नहीं है और अब कहे आपका दामन नहीं छोड़ूंगा हजरत उमर कहते हैं हजूर क्या हम हक पर नहीं है? क्या हम हक पर नहीं हम छुपकर नमाज क्यों पढ़ते हैं हम छुपकर अजान क्यों देते हैं चलिए काबे पर कौन है जो हमें रोक के बताए अभी तो ईमान लाए उधर सैकड़ों हैं इधर चालीस ही हुए हैं मगर जुर्रत देखो बहादुरी देखो अल्लाह अकबर मैं तो कभी कभी तस्वुर करता हूं जब किताबों में पढ़ा कि अब दारे अरकम से दो सफे बाहर निकली और किताबों में लिखा एक सफ को लीड कर रहे हैं एक सफ के इमाम है हजरत उमर आतम तलवार है दूसरी सफ है उसको लीड कर रहे हैं शेर खुदा हजरत हमजा रदी अल्लाह तुम अब ये दोनों सफों में मुसलमान काबे की तरफ जा रहे हैं अल्लाह अकबर ये है हजरत उमर जिनकी शान ये है कि जब से ईमान लाए मुसलमान की इज्जत में इजाफा ही होता चला है। क्यों ना हदरत उम्र से प्यार करें क्यों ना हजरत उम्र का तस्कर खैर करें अल्लाह अकबर कैसी कैसी में बयान हुई इंसान सुने तो ईमान ताजा हो जाता है सुनो हजरत उम्र फारूक वो अजीम साहबी हैं कि दुनिया में आपका नाम मुबारक उमर है आसमानों में आपके नाम को तो फारूक के नाम से पहचाना जाता है आसमानी किताब पौराज शरीफ में आपका नाम मंतिकुल हक यानी हक बात कहने वाले है। शरीफ में आपका नाम, नामी क्या है काफी और जन्नत में आपका मकै मुकर में पैदा हुए चालीस का अदब इनकी वजह से पूरा हुआ और आपको मुराद रसूल भी कहा जाता है आपका अदलो इंसाफ बेमिसाल था इसलिए अदलब कहलाते थे में सबसे बढ़कर अदल करने वाले हजरत उमर तिरसठ साल इस दुनिया में तशरीफ फरमा रहे बारह साल तक आपने खिलाफत के फराइज सर अंजाम दिए और वो दौर मुसलमानों का सुनहरा दौर था आपका अंदाज आपका, आपका मुबारक किरदार खौफ खुदा तखबा व परहेजगारी आजी और इनकी सारी रहमदी क्यामत तक के लिए आने वाले मुसलमानों के लिए एक शानदार नमूना है आपको पता है आज भी दुनिया की बड़ी बड़ी सुप्रीम कोर्ट में बल्कि के अमरीका की अदालतों में भी उमर लॉ बढ़ाया जाता है हजरत उमर ने इस दुनिया में बहुत सारे काम पहली बार किए आपने गवर्नर की पूछ परच का निजाम आपने किया काजी का निजाम अदालतों का निजाम आपने सबसे पहले बनाया और भी बहुत सारे काम ऐसे थे जो आपके दौरे खिलाफत में आगे बढ़े